आए ऋतुराज तो विसार सब काज, कोई मीठी मीठी धुन गुनगुनाने लगी धरती। हंसा के जल बते जीवन को चेतन काटा बदल गया। हमारे अगले कवि को हम मंच पे बुलाते हैं और इनका परिचय है, काव्य है इनका, काव्य है इनका ओज रूपक, और दिल्ली के हैं ये ज्ञान प्रकाश दीपक। मैं मंच को नमन करते हुए आपसे चार पंक्तियों से जुड़ना चाहूंगा। आजकल एक जो समाज में एक वर्ग पैदा हुआ है, जो सरकार ने जो चुनाव परिणाम आए हैं उस परिणाम को वो परिणाम नहीं मानता, कभी ईवीएम पे लांछन लगाता है, कभी किसी पे लांछन लगाता है, उसी के लिए चंद पंक्तियाँ हैं कि ये कैसे लोग हैं, ये कैसे लोग हैं जमहूरियत पे हंसते हैं, ये कैसे लोग हैं जमहूरियत पे हंसते हैं, बयार बदले तो उस पर भी तंज कसते हैं। ये कैसे लोग हैं जमहूरियत पे हंसते हैं, बयार बदले तो उस पर भी तंज कसते हैं, और जमीन हिंद को तकसीम किया है जिसने, कि जमीन हिंद को तकसीम किया है जिसने, वही मिजाज वही ख्वाहिशात रखते हैं, वही मिजाज वही ख्वाहिशात रखते हैं। और एक जो आज के समाज की जो स्थिति है बंगाल और कश्मीर में, कि आज धरा पर धूमिल होती मानवता की महिमा सारी, कि आज धरा पर धूमिल होती मानवता की महिमा सारी, रोता बच्चा रोती अबला होती बागों में बमबारी, न्याय नहीं इंसाफ नहीं हो गई प्रवृत्ति नरसंगारी, मानवता के आकाओं की मानवता से है गद्दारी। कि मानवता के आकाओं की मानवता से है गद्दारी, एक छंद के साथ आपसे जुड़ना चाहूंगा। कि अपना है नारा नई सरकार के लिए, मेरे एक जनता की ओर से एक रिक्वेस्ट है कि अपना है नारा और देश का है प्यारा, कश्मीर तो है ताज सारा, पाकिस्तान हमारा है, और हिंदुओं मुसलमान के नाम पर हुआ बंटवारा, भारती का अब हमें ना गवारा है। कि स्वप्न मत देख दीवा तेरी ना चलेगी सदा, कि स्वप्न मत देख दीवा तेरी ना चलेगी सदा, काट काट सिंधु में बहाना अधिकारा है, और भारती के लाल सदा ऊंचा रखे भाल, कश्मीर हर हाल यहाँ नजरों का तारा है। तो भारती के एक तरन्नुम में एक मेरी नज्म है कश्मीर के लिए, कि बर्फीली चट्टानों से अब खून निकलता है, हाय स्वर्ग की धरती में लावा भी उगलता है, और है कत्ल हुकूकों का, पाकिस्तान कहता है कि है कत्ल हुकूकों का, कहता है जो दुनिया में कातिल को पनाह देकर वही खूब मचलता है। और एक और दूसरा इसका बंध है कि ये शहर दरिंदों का क्या खूब बसाया है, ये शहर दरिंदों का क्या खूब बसाया है, माँ के सीने पर भी बंदूक का साया है, और वो कि ये शहर दरिंदों का क्या खूब बसाया है, माँ के सीने पर भी बंदूक का साया है।
और वो भूल गए शायद जांबाज शहीदों को, खून अपना बहा जिसने कश्मीर बचाया है। किसी इसमें कि ताजे हिंदुस्तानी प्राणों से प्यारा है, ताजे हिंदुस्तानी प्राणों से प्यारा है, आजाद के भारत को ना जुल्म गवारा है, और खुदगर्जी में कातिल मत कर तू नादानी, खुदगर्जी में कातिल मत कर तू नादानी, कश्मीर हमारा है आँखों का तारा है। आखिरी वंद पेश करता हूं कि समझे जो जुबां प्यारी वो शख्स फरिश्ता है, समझे जो जुबां प्यारी वो शख्स फरिश्ता है, हर जुल्म निहत्थों पे केवल बरबरता है, क्या मंदिर क्या मस्जिद क्या काबा ओ कैलाशी, हर एक जगह दीपक इंसान ही मिलता है। जैसे दीप जलता है और दीपक पूरे रोशन करता है समा को, इसी तरीके से दीपक जी ने अपनी देशभक्ति कविता और गीत के साथ हम सबके अंदर एक सफूर्ति भर दी है। इसी के साथ हम अपने अगले कवि को बुलाते हैं। इनकी कविताएं हैं जैसे नशा अफीम, काव्य नगरी के हैं ये हकीम, बुलाते हैं कवियों के भीम, नाम है इनका मंगल नसीम, नाम है इनका मंगल नसीम। शेर पढ़ता हूं कि सब कुछ तो अच्छा है फिर भी जाने क्यों मन डरता है, कभी कभी जीवन में ऐसे होता है आपका मन घबराता है, घर वाले पूछते हैं कोई बात हुई, नहीं, किसी से कुछ कहा सुनी हुई, नहीं, कोई नुकसान हुआ, नहीं, फिर पता नहीं क्यों दिल घबरा रहा है। सब कुछ तो अच्छा है फिर भी जाने क्यों मन डरता है, अनजाने दुख के साए में सुख का वक्त गुजरता है, हम अपने सुख को भी खो देते हैं आने वाले डर, आने वाले दुख के डर में। सब कुछ तो अच्छा है फिर भी जाने क्यों मन डरता है, अनजाने दुख के साए में सुख का वक्त गुजरता है। यहां से दो तीन शेर। मेरा बच्चा जिद करता है गुब्बारा दिलवाने की, मेरा बच्चा जिद करता है गुब्बारा दिलवाने की, ये गुब्बारे वाला भी तो रोज यही आमरता है। इस गुब्बारे वाले को एक बाप की लाचारी नहीं पता है किधर से एक रुपया लाए,
मेरा बच्चा जिद करता है गुब्बारा दिलवाने की, ये गुब्बारे वाला भी तो रोज यही आमरता है, रोज यही आमरता है। एक शेर देखें कि नन्नी जान भला क्या जाने, नन्नी जान भला क्या जाने, माँ सौ आंसू पीती है। नन्नी जान भला क्या जाने, माँ सौ आंसू पीती है, तब जाकर सूखी छाती से कतरा दूध उतरता है। नन्नी जान भला क्या जाने, माँ सौ आंसू पीती है, तब जाकर सूखी छाती से कतरा दूध उतरता है, कतरा दूध उतरता है। और शेर सुनिएगा, ये शेर उस नस्ल के नाम जो शहर में आके कुछ बन जाते हैं और फिर उन्हें मुफ्त के नौकर चाहिए थे, जो वफादारी से उनकी नौकरी करें, इसके लिए वो क्या तरीका निकालते हैं कि गांव से अपने बूढ़े माँ बाप को ले आते हैं। वो तनख्वाह नहीं मांगते और वो बड़ी ईमानदारी से उनके घर की रखवाली भी करते हैं। ये शेर उस नस्ल के नाम, अफसर बेटों शहरी बहुओं के ताने सुनकर दिन भर, अफसर बेटों आवाज़ आती है, बाबूजी आप जब मेरे लोग मिलने आए हुए हों तो आप मत आया कीजिए ड्राइंग रूम में, आप ऐसे ही लुंगी में बनियान में आ जाते हैं, इंसल्ट फील होती है अफसर बेटे को। उधर बहूजी की किटी पार्टी चल रही है, सास आ गई तो दिक्कत होती है बहू को, बताना पड़ जाएगा ये सास है। शेर सुनो, अफसर बेटों शहरी बहुओं के ताने सुनकर दिन भर, अफसर बेटों शहरी बहुओं के ताने सुनकर दिन भर, दो जोड़ी बूढ़ी आंखों में अपना गांव उभरता है। जिनकी जड़ों से काट के ले आए आप, वो बूढ़ी आटे सिर्फ बूढ़ी आंखें अपने गांव के सपने ही देख सकती है। अफसर बेटों शहरी बहुओं के ताने सुनकर दिन भर, दो जोड़ी बूढ़ी आंखों में अपना गांव उभरता है, अपना गांव उभरता है। और आज की शाम का आखिरी शेर मंगल नसीम की ओर से बात अध्यात्म की है। सुख दुख की रस्सी बटने में हम खोए रहते हैं, सुख दुख की रस्सी बटने में हम खोए रहते हैं, और वक्त किसी चूहे सा पल पल जीवन डोर कुतरता है। सुख दुख की रस्सी बटने में हम खोए रहते हैं, और वक्त किसी चूहे सा पल पल जीवन डोर कुतरता है, मेरा बच्चा जिद करता है गुब्बारा दिलवाने की, ये गुब्बारे वाला भी तो रोज यही आमरता है।